Sir, what happened? I've been working for National Institute of Technology, NIT Surat. Okay. For last 23 years. Oh, great. And in the beginning, just like you have in NIT in Bhopal, in Madhya Pradesh. Okay. So similar NITs in Surat for Gujarat. Okay. So what happened in the beginning, the 98-99, I used to go to different hostels and different schools, colleges. Nobody used to listen to me. Okay. Because it was a dry subject, no? Means everybody knows as substance abuse, addictions, they know that what doctor is going to tell more. Mm-hmm. But what happened, 2001, mm-hmm. We were spending huge amount of money on internet that time. Okay. What speed we have now, that time it was there in 2001 in NIT. And I really got surprised that government is spending so much of money and it is hardly being used. Okay. So just a thought came in my mind, why not use this money for betterment of society? So what I did, I collected, downloaded so many videos, and because it is a technical institute, many people, they helped me in editing the video. I learned all techniques of editing the videos and other things. Mm-hmm. And then exactly the opposite thing happened. Okay. The students, they got very much interested to listen because it was a multimedia presentation. Okay. And they got convinced. If I tell them the tobacco causes cancer, they say, sir, we know it. But how it happens, how the cancer happens, if they know about it, that touches their heart, sir. Mm-hmm. And then students, because of their taste in multimedia, they started insisting me for having programs there. Okay. Then wherever I went for schools, colleges, there it was appreciated. And then the story, it all the way, that is a continuous process now. Now, great. And 2005, I had been to Golden Temple, sir. Okay. And I don't know what was going to happen there, but that happened. I had gone some kind of enlightenment. Sure, I may call it not enlightenment, but my life changed there, sir. Say some kind of Kundalini Jagaran? The message I accepted Guru Nanak Ji as my guru now. It's just that in the core of my heart. I don't tell to people in general that, but I accepted him as a spiritual guru. Okay. And that day onwards, whatever I got it from the society, I started giving back to the society. Everything. Knowledge, let us give back to the society. Money, let us give back to the society. Love, whatever. Society has given happiness. What was your methodology of doing it? Kaise aap de paaye? Basically, main dene ke liye mujhe kya lagta hai ki patrata bahut zaruri hai. Aur mujhe ye bhi bahut zor se lagta hai ki hum mein se adhikansh log flat vessel hain, to aap kuch bhi daloge wo beh jayega. और कुछ लोग जो है वो महावेजल हैं, जिसका मतलब है कि बहुत बड़े पात्र हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली दे आर ओवरफ्लोइंग विद द नॉलेज, सो दे डू नॉट हैव एनी स्पेस टू अकोमोडेट द नॉलेज एंड थिंग्स फ्लोइंग फ्रॉम आउटसाइड, एंड दे आर सो मच प्री ऑक्यूपाइड विद देयर ओन वे ऑफ थिंकिंग, दे डोंट इंटेंड टू एनलार्ज इट एंड दे डोंट वॉन्ट टू रियली अंडरस्टैंड एंड अप्रिसिएट दैट इन नेचर देयर इज नो कॉस्ट, देयर इज नो करेंसी. And these two factors have been imposed by the human being, and these two factors are responsible for all kind of the curse. If I am given the liberty to, then I will say ki ye samudra manthan mein jo hai ye vish jo hai ye poison and currency hai. And to some extent we could develop a methodology in Crime Free Bharat various initiative to overcome these two. Mm-hmm. And now really I am looking forward for the larger partnership so that we can really bring it on ground, because what I am refusing, I will not go for any kind of awareness, I will not go for any kind of knowledge transmission, because it is having its inherent handicap, number one. Number two, इतने फ्रॉड लोग हैं, चाहे वो जो है ना स्पिरिचुअलिज्म में हो, चाहे यहाँ हो चाहे वहां हो, उन लोगों ने इतने नेगेटिव एक्सपीरियंसेस जनरेट कर दिए हैं कि सोसाइटी हैज नाउ बिकम वेरी इनडिफरेंट, राइट? जैसे जूम करिए अन्ना हजारे जी को मोटिवेट करके ये केजरीवाल वगैरह लेके आया और इसने लोकपाल के लिए एक महा आंदोलन किया, राइट? नाउ लोकपाल एक्ट इज इन प्लेस, लोकपाल इज ऑल्सो इन प्लेस फॉर द मेनी ईयर्स.
आपको संजय जी क्या उनका नाम मालूम है? नहीं नहीं पता है। तो आप ये बताइए कि जिस इंस्टीट्यूशन से आप अपेक्षा कर रहे थे कि इस देश को जो है ना वो भ्रष्टाचार मुक्त कर देगा, उसका जो आज की डेट में पोस्टेड लोकपाल है उसका नाम भी लोगों को नहीं मालूम है, वो कितना धूर्त प्राणी रहा होगा कि उसने अपना नाम भी सीक्रेट रखा? क्यों? क्योंकि वो उस पोस्ट को एंजॉय करना चाहता है, उसको अगला एक्सटेंशन भी चाहिए। तो प्रॉब्लम ये है कि हमने जितने भी एक्सपेरिमेंट क्रिएट किए उससे जो है ना धूर्तता ज्यादा आई है, चाहे वो आसाराम जी हो, चाहे ये हो, चाहे वो हो। तो किसी भी फील्ड में ले लीजिए, धूर्तों ने इतने नेगेटिव एक्सपीरियंस जनरेट कर दिए हैं, दे मेड अवर जर्नी मोर डिफिकल्ट। देन आई सेड कि हम वो मेथोडोलॉजी यूज नहीं करेंगे। हमने कहा कि हम नॉलेज नहीं देंगे, हम स्किल डेवलपमेंट करेंगे। और मुझे लग रहा है कि जो कुछ भी मैं कर रहा हूं, इट इज नॉट रियली मी, आई एम जस्ट एन एजेंट एंड सम कॉस्मिक फोर्स इज फोर्सिंग मी टू डू इट। आई एम ऑलवेज बबलिंग विद द एनर्जी, एनर्जी की तो कभी कमी ही नहीं रहती है। मैं 24 घंटे जो है, एंड आई हैव रियली डेडिकेटेड फॉर दिस कॉज। और सेम स्टोरीज विद मी। हाँ, तो नहीं, ये दिस इज दैट प्रिसाइसली आई एम ट्राइंग टू से कि कॉस्मिक एनर्जी राइट काइंडेड लोगों को जोड़ने का काम कर रही है। बताइए आपको क्या जरूरत थी अपनी सीवी और अपना डिटेल मुझे भेजते, राइट? इसका मतलब ये है कि कॉस्मोस इज गोइंग टू मैनिफेस्ट सिस्टम। अब उसके कौन कौन लोग जनक होंगे, कौन कौन लोग उस जर्नी में पार्टनर बनेंगे, ये जो है ना बेसिकली इट इज ए कॉल ऑन ऑल ऑफ अस, राइट? कॉस्मोस विल गिव द अपॉर्चुनिटी, इफ यू विल नॉट पिक अप इट यू विल बी साइड लाइन एंड समबडी एल्स विल टेक इट। बट आई हैव विटनेस्ड दिस मेनी टाइम्स इन माय लाइफ। हाँ, मैं यही कह रहा हूं कि नाउ नेक्स्ट टू इयर्स दिस नेशन इज गोइंग टू बी ट्रांसफॉर्म्ड एंड समवेयर द पीपल लाइक अस आर गोइंग टू प्ले ए पिविटल रोल। एंड इसके लिए हमने पूरे एक रोडवेज और पाथवेज बना दिया, जैसे इसमें एक क्राइम फ्री भारत है जिसमें 5 जो है ना टेनेट है, एंड वी आर सेइंग कि डूइंग क्राइम इन इंडिया वुड नॉट बी एन ऑप्शन ओपन। अच्छा, आप मुझे बताइए, यू आर फ्रॉम NIT, राइट? हाँ जी। आप जो है क्या किसी साइबर क्राइम को करने के लिए उसको बड़ा नेट नहीं छोड़ फेंकना पड़ता है? वो किस लोगों को SMS भेजता है, किसी को ईमेल भेजता है, किसी को जो है फ्रॉड जो है ना लिंक भेज के जो है ना उसमें जोड़ने की कोशिश करता है, और वो फोन लगा के अभी एक दिन मुझे आया कि आपका KYC ब्लॉक हो गया है, प्लीज कॉल ऑन दिस नंबर। मैंने कहा यू आर ब्लडी फ्रॉड, आई एम गोइंग टू रिपोर्ट अ केस अगेंस्ट यू। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से कि ये जो कुछ भी हो रहा है ये इसलिए हो रहा है कि हमने एक निकम्मी व्यवस्था पैदा की है। अदरवाइज जो आप जितने 1000 SMS भेज रहे हैं, इसका मतलब यू हैव कमिटेड 1000 क्राइम। यदि हमारे सिस्टम में 1000 क्राइम रजिस्टर करके एंड इट इज ऑल हैपनिंग डिजिटली, सो आइडेंटिफाइंग द पर्सन एंड आइडेंटिफाइंग द कंडक्ट इज ए वेरी इजी थिंग, राइट? एंड इट कैन बी लॉक्ड विद द डेट टाइम एंड लोकेशन एंड कुड बी इनक्रिप्टेड एंड कुड बी लॉक्ड विद द हैश वैल्यू सो दैट इट विल बिकम ऑलमोस्ट इनफेलिबल इन द लाइव आईज ऑफ द लॉ। फिर जो है ना ये क्राइम क्यों फ्लोरिश हो रहा है? क्यों? क्योंकि हम लोग नालायक हैं, हम लोग बदमाश हैं, हम अवेयरनेस के नाम पे अपना जो है ना उल्लू सीधा कर रहे हैं, अवेयरनेस के नाम से जो है ना हम अपना रेवेन्यू कलेक्ट करना चाहते हैं, अवेयरनेस के नाम से हम नौकरी क्रिएट करना चाहते हैं, हम ही जो है ना वायरस बनाते हैं, हम ही एंटीवायरस बनाते हैं। तो वायरस बनाया किसने है, उसको हम ट्रैक क्यों नहीं करते? मेरा ये मानना है कि डूइंग ए साइबर क्राइम, यदि हम मेथोलॉजिकल चलें, तो इज नॉट एन ऑप्शन ओपन। क्योंकि जो है ना आपने जो है ना एक को मूर्ख बनाने के लिए 1,00,000 चीजें मूर्ख लोगों को SMS भेजा, मैसेज भेजा, व्हाट एवर यू हैव डन, राइट? नाउ यू हैव टू क्रिएट ए मैकेनिज्म टू जस्ट रिपोर्ट इट, टेक कॉग्निजेंस, आइडेंटिफाई इज आइडेंटिटी, एंड वो तो जेल में चढ़ जाएगा। और जो ये काम कर रहा है वो इंटेलिजेंट आदमी है, वो ये काम सिर्फ इसलिए कर रहा है कि उसे इजी मनी मिल जाए, जिससे वो अपने बच्चों के साथ जो है ना एंजॉय कर पाए, यदि विदेश जाना है तो विदेश घूम पाए, जो कुछ भी वो चाह रहा है इस लाइफ में, ही जस्ट डूइंग, राइट? यदि उसे मालूम हो कि अभी जो उसने किया उसके नेक्स्ट सेकंड ही वो क्राइम रजिस्टर हो जाएगा और 3 दिन में जो ना उसे जो है ना अरेस्ट करके जेल भेज दिया जाएगा, वो जेल से कभी चालीस उसकी बेल नहीं होगी और वो जेल में सड़ जाएगा, तो डू यू फील के ही विल इवन डेयर टू लुक एट साइबर क्राइम?
साइबर क्राइम इज रीजन इज हमारी निकम्मी लूली लंगली सोच और व्यवस्था, और ये पॉलिटिकल सिस्टम अच्छी व्यवस्था पैदा ही नहीं करेगा। और अच्छी व्यवस्था जिनको बनाना है उन्हें मलाई मिल रही है, तो साले व्यवस्था के पीछे वो कौन क्यों जाएंगे? बिल्कुल, लोग तो मुंह भी नहीं खोलेंगे। तो डॉक्टर संजय, आई विल अप्रिशिएट यदि हम और आप मिलके कुछ कॉन्क्रीट काम करें। सर, अभी मेरी जो अभी ये मींस व्हाट इंटेंशंस आई हैव फॉर दिस, सी व्हाट हैज हैपेंड, बीइंग आई एम अ गायनेकोलॉजिस्ट बेसिकली, सो व्हाट हैज हैपेंड दैट वी हार्डली गेट टाइम फॉर डिवोटिंग टू एजुकेट द पीपल इन द क्लिनिक। मत करो, देखो हमें एजुकेट ही नहीं करना है। देखिए मैं इसको कदम से देखता हूँ, वो बताता हूँ। जैसे अज्यूम करिए हम और आप ये जो बात कर रहे हैं, इट इज बीइंग रिकॉर्डेड, अभी जैसे ही अपन कम्युनिकेशन करेंगे इसके 15 मिनट के अंदर इट विल बी अपलोडेड ऑन क्राइम फ्री भारत। बट आई एम फीलिंग कि हम जो बात कर रहे हैं एक एनर्जी है। कॉस्मोस ने थाउजेंड ऑफ द रिसेप्टर ऑलरेडी पैदा किए हुए हैं, दे विल बी इग्नाइटेड बाय विद दिस टॉक, राइट? और वो इग्निशन चाहिए, और हमें जो है ना सभी तरीके के स्टेक होल्डर्स को उन्हें क्या करना है, उनको एजुकेट करके, उनका स्किल डेवलपमेंट करके, और उनको वेल्थ देके, वो उनको जो है ना किसी राष्ट्रीय कार्यक्रम में नहीं सम्मिलित कर रहे हैं। तुम शुद्ध पैसा कमाओगे, आज जो तुम कमा रहे हो उसके 10 गुना पैसा तुम कल से कमाने लगोगे। तो तुम फॉरगेट अबाउट द एनी नेशनलिज्म और एनीथिंग, फॉर योर सेल्फिश रीजन यू वुड लाइक टू बी पार्ट ऑफ इट। एंड हम किसी को जो है ना राष्ट्रीय के लिए तो करना ही नहीं चाहते हैं। आई एम सेइंग कि आई विल डिस्ट्रीब्यूट वेल्थ टू यू। जब मैं वेल्थ डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूं तो तुम फालतू की चीजों में अपनी एनर्जी क्यों लगा रहे हो? लीव दैट जॉब, डू दिस जॉब एंड अर्न 10 times। क्योंकि रेसिडुअल एनर्जी से आप इस देश का फेस एंड फेट नहीं बदल सकते हैं। क्राइम फ्री भारत का जो वेरियस मॉड्यूल्स हैं वो कह रहे हैं वी विल चेंज द फेस एंड फेट ऑफ दिस कंट्री, फेस एंड फेट। जिसका प्राइम मिनिस्टर नहीं कह रहा है ये बात, तो देश का प्राइम मिनिस्टर तो जो है ना मालूम नहीं बहुत सारी सीमाओं में बंधा हुआ है, लेकिन मैथिली शरण गुप्त किसी सीमा में बंधे हुए नहीं। तो बट आई इंटेंड टू सी कि हम लोग जो है ना इसको एनर्जी माने और ट्राई टू हेल्प टू कनेक्ट द राइट काइंड ऑफ द पीपल। जैसे आपने इतनी बड़ी आपको जो है ना चीज मिली है, आपने आपको इतना एनलाइटनमेंट मिला है, कॉस्मिक एनर्जी ने आपको कुछ बेस्टॉव भी किया है। इस दौरान जितने सालों की आपकी नौकरी है और जितने सालों की आपकी सेवा है, यू मस्ट बी नोइंग ऑल गुड काइंड ऑफ द पीपल। So your job just to connect them with the CFB, connect them with me. I will transform this nation before 2024, क्योंकि 2024 एक बहुत important year है। यदि हम लोगों ने ध्यान नहीं दिया, आज आपको मालूम है कि आपके कितने पार्लियामेंटियन क्रिमिनल्स हैं? 2019 में जो पार्लियामेंट कंस्टिट्यूट हुई है उसमें 42% जो है ना your member of parliament, they are having criminal record as per their own admission to the election commission, right? और उस समय 29% जो है they are having very very serious offenses like murder, kidnapping, डकैती and rape and what not. अब विडम्बना है कि इस देश में चपरासी बनने के लिए आपको साक्षरित होना भी जरूरी है और हस्ताक्षर होना भी जरूरी है। इस देश का कानून का निर्माता बनने के लिए, इस देश की बागडोर संभालने के लिए दूसरे लोग चलेंगे, निकम्मे लोग चलेंगे, जो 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 है ना किसी तरीके से क्रिमिनलिटी करके और कुछ करके जो है ना जिन्होंने पैसा कमा लिया, मसल पावर कमा लिया, वो इस देश को चलाएंगे। यदि देखिए क्रिमिनल रिकॉर्ड के व्यक्ति के जीतने की संभावना 3 गुना ज्यादा होती है, ये बात सभी पॉलिटिकल पार्टी को समझ में आ गई है। तो वो अच्छे लोगों को तलाशते ही नहीं है, वो तलाशते कि भैया वो कौन है जो जीत पाए, राइट? अच्छा, धर्म कुछ रह नहीं गया है, तो तुम चाहे इन पार्टी के बनाओ, उन पार्टी में बनाओ, मेरे पास आ जाओ, ये आ जाओ। तो इसका मतलब है कि अब जो है एक ही नीति है, कैसे हम पावर में आए। जो व्यक्ति इस जो संस्थाएं, जो व्यक्ति, जो नेतृत्व इस आस्था से चलेगा, वो इस देश का भला नहीं कर सकता है। इस देश का भला ये लोग कर ही नहीं सकते हैं, क्योंकि ऐसी सोच से आई नहीं है, मूर्ख बनाने की सोच से आए हैं। उनको लगता है कि मेरी दाल जो है ना कांग्रेस में नहीं गल रही तो भाजपा ज्वाइन कर लेते हैं, यहाँ नहीं जल रही तो ये कर लेते हैं, वहां नहीं जल रही तो वो कर लेते हैं। अच्छा, कुल मिला के इसको गिराओ, उसको गिराओ, कैसे भी अपनी पार्टी अपना शासन बनाओ, चाहे वो जो है ना मध्य प्रदेश की कहानी देख लीजिए, चाहे कर्नाटक की कहानी देख लीजिए, चाहे पंजाब की कहानी देख लीजिए, चाहे राजस्थान की कहानी देख लीजिए। तो आप तो कहीं है ही नहीं। अब ये बताइए कि 42% में 50% प्लस होने में कितना का मार्जिन है? 8% का।
इसका मतलब है यदि हम नहीं जागे तो 2024 में 50% से ज्यादा आपके पार्लियामेंटियन क्रिमिनल्स होंगे. देन इट विल नॉट बी अ डेमोक्रेसी, इट विल बी क्रिमिनलोक्रेसी. गवर्नमेंट ऑफ द क्रिमिनल्स, बाय द क्रिमिनल्स, फॉर द क्रिमिनल्स. और कितने खतरनाक क्रिमिनल्स होंगे वो, जिन्हें कानून बनाने की क्षमता भी उनके पास होगी, प्रशासन भी उनका होगा, पुलिस भी उनकी होगी, चूतड़ आपके होंगे, डंडे उनके होंगे. वो कैसी खतरनाक स्थिति होगी, और वो कितने साल दूर है? केवल 2 साल दूर है. लिहाजा हमको जागने के लिए मात्र 2 साल है. हमें जो है ना माननीय प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को इस बात के लिए फोर्स करना पड़ेगा, भैया कानून बनाइए. क्रिमिनल्स जो है ना शुड नॉट बी हैव द राइट टू कॉन्टेस्ट. हम उनको अपराधी नहीं कह रहे हैं. हम आई एम स्टिल होल्डिंग द सेम ओपिनियन कि जब तक आप कन्विक्ट नहीं हुए हैं तब तक आप इनोसेंट हैं. लेकिन भैया आप क्रिमिनल रिकॉर्ड के इनोसेंट व्यक्ति हैं. रिकॉर्ड तो आपका क्रिमिनल कहलाया है ना. तो आप दूसरा अच्छा काम कर लीजिए. आप हमारे प्रतिनिधि क्यों बनना चाहिए आपको? ट्रू, वेरी ट्रू. मैं आपको जेल में नहीं डाल रहा हूँ, मैं आपको अपराधी भी नहीं कह रहा हूँ. आई एम सेइंग यू आर पर्सन ऑफ ए क्रिमिनल रिकॉर्ड. भगवान राम ने तो अपनी सीता जी को जो है ना गर्भवती होने के बाद भी जंगल छोड़ दिया था. तो हम उस देश के हैं जहां हमारी मर्यादा के जो है ना राजा पुरुषोत्तम राम हैं, उनका चरित्र तो ये था कि उन्होंने अपनी पत्नी को जो कि राजकुमारी थी, जो कि जो है ना रानी थी उनकी, उनको भी जो ना जंगल भेज दिया सिर्फ धोबी के कहने पे. और ये मोटीखाल के लोग तो जो है सुप्रीम कोर्ट भी कह रहा है, इलेक्शन कमीशन कह रहा है. ये नेता जो है ना आपको एक स्वच्छ राजनीति देंगे क्या, जो सिर्फ क्रिमिनल्स को इसलिए लाना चाहते हैं क्योंकि उसके जीतने की संभावना 3 गुनी ज्यादा है? क्या ये जो है ना आपको मूर्ख बनाएंगे, आपके दंगे कराएंगे, आपको धर्म के नाम पे बांटेंगे, आपको जाति के नाम पे बांटेंगे? दे हैव डेवलप्ड द स्किल. आप ये बताइए, मैं तो आप तो डॉक्टर हैं, मैं ये रिक्वेस्ट यू, मैं आई वुड लाइक के जो है चूंकि आप उस प्रोफेशन से हैं, आप जो है ना एथिकल कोड वगैरह उसका वो कर लीजिए. आई एम सेइंग आई हैव डन द रिसर्च कि नींबू के रस से कोरोना वायरस मर रहा है. नींबू के रस से हमने जो है ना उस पर क्लिनिकल ट्रायल में भी पाया है ये, और साइंटिफिक ट्रायल में भी पाया है. RT-PCR को जब हमने नींबू के रस से ट्रीट किया तो आई फाउंड के उसका जो है ना आउटर मेम्ब्रेन और RNA दोनों डिस्ट्रॉय हो जा रहे हैं. तो ये तो ब्रह्मास्त्र है. जिस व्यक्ति ने भी, हमने इसमें बहुत वीडियो बनाए हैं, जिस व्यक्ति ने भी नींबू का रस अपने नाक में डाल लिया है उस व्यक्ति को कोरोना ने कुछ नहीं बिगाड़ पाया, ना उसे हॉस्पिटल जाना पड़ा, ना उसे जो है ऑक्सीजन लगाना पड़ी. हमने बल्कि जो है ना एक आध दो वीडियो भी बनाए हैं कि कोरोना मौतों से मरने के लिए कौन जिम्मेवार है. इज इट WHO, ICMR और WHO और मतलब डॉक्टर्स, फार्मास्यूटिकल कंपनी, मेरे ख्याल से ये सभी जिम्मेवार हैं. आप एक जो है ना इस पर रजिस्ट्रेशन करके जरा साइंटिफिक ट्रायल भी कर लीजिए. मैं बता रहा हूँ बड़ा आसान है. RT-PCR टेस्ट में जो है ना लेमन के कुछ भी नहीं, नहीं प्रैक्टिस मत करिए, प्रूव करिए इसको, प्रूव करिए इसको, अप्रूव कराइए इसको जो है ना. चूंकि आई एम हैविंग हैंडीकैप, आई एम इंजीनियर, आई एम पुलिस ऑफिसर, बट मैं जो है ना डॉक्टर नहीं हूं, नहीं तो अभी तक करा लेता. मैं चाहता हूं कि इसको प्रूव करो लार्ज सैंपल पे. भाई यदि 536 केस तो हमारे एक रिंकू चौरसिया है हमारे मध्य प्रदेश के ही, उन्होंने 536 बहुत ही खतरनाक स्थितियों में लोगों को नींबू के रस से जो है ठीक किया है. उसका रिकॉर्ड है उसके पास, वीडियोज हैं, ऑडियोज हैं, पेपर में छपा है. लेकिन ये लंगड़ी रूढ़ी व्यवस्था सुनेगी नहीं, क्योंकि इनको तो ये बताइए, जब जिस चीज का आपका इलाज नहीं है तो आप ये मुझे बताइए कि आप उसका उल्टा क्यों किए. ये अच्छा ये बताइए, आप चूंकि आप डॉक्टर हैं तो आप मुझे ये बताइए कि बुखार अच्छा होता है या बुरा होता है? बुखार अच्छा होता है सर. नहीं, मैं उसको थोड़ा सा डिफरेंट आंसर दूंगा. आई विल से बुखार अच्छा होता है, बुरा होता है. कम से कम 1004 के फरनाइट के नीचे का बुखार तो अच्छा ही अच्छा होता है, राइट? इसके बाद यदि उसके ऊपर जाएगा तो प्रोबेबली इट माइट अफेक्ट द ब्रेन सेल डिफरेंटली, राइट? तो हम जो है 104 है, और कोरोना में तो 102 103 के आसपास ही बुखार रहा है मेजोरिटी केसेस में, कुछ केसेस में 104 गया है, ठीक है ना. इसका मतलब है कि हमें पैरासिटामोल क्यों प्रोटोकॉल का हिस्सा बनाना चाहिए? इट मीन्स वी आर नॉट अलाउिंग अवर इम्यूनिटी टू फाइट कोरोना, जबकि आपके पास और कोई दवाई नहीं है, राइट? नंबर वन, तो पहले आपने पैरासिटामोल दे दिया, फिर आपने 3-4 तरीके की खतरनाक खतरनाक एंटीबायोटिक दिए,
जो कुछ पागल कर देते हैं, कुछ सुसाइडल टेंडेंसी लाते हैं, कुछ डिप्रेशन लाते हैं, प्रूवन रिकॉर्ड है, तो आपने वो भी साला भर भर के दिया। इनको देखो इन्होंने कितने हैवी डोजेस दी। तो भैया जब एंटीबायोटिक से कोई भी वायरस नहीं मर सकता है, फॉरगेट अबाउट द कोरोना, नो वायरस कैन बी किल्ड बाय एनी बायोटिक एंटीबायोटिक, तो फिर आपने इतने खतरनाक एंटीबायोटिक क्यों दिए? हमारे बदन में कोई ऑपरेशन हुआ था क्या? किस भय से दिए हैं आप? तो भय बताइए, यदि हमें एंटीबायोटिक की जरूरत थी तो आपने इविडेंस बेस्ड एंटीबायोटिक हमें क्यों नहीं दी है? आपने प्रोएक्टिव तरीके से हमें एंटीबायोटिक क्यों दिए? हमारे बदन में कोई घाव था क्या? आपने हमारा कोई ऑपरेशन किया था क्या?